इज्जत हुब्बे वतन, वतन सलाम करे, चूम ले चमन, चमन सलाम करे, जान देते हैं जो इज्जत वतन के लिए, वो शहीद है जिन्हें कफन सलाम करे। यादें सिमटती है, इतिहास बदलते हैं, पन्ने पलटते हैं, शहीद चमकते हैं, शहीद दमकते हैं, चेहरे याद नहीं है फिर भी वो महकते हैं। हम तो रोज मरते हैं पर वो मरकर भी जी जाते हैं और वो शहीद कहलाते हैं। देश का एक और सपूत मातृभूमि की रक्षा करते हुए शहीद हो गया। कश्मीर के बांदीपुरा में आतंकियों से मुठभेड़ में गरुड़ कमांडो ज्योति प्रकाश निराला ने शहादत पाई। इस मुठभेड़ में लश्कर के 6 आतंकी मारे। देश के लिए अपनी जान न्योछावर करने वाले कॉर्पोरल ज्योति प्रकाश निराला को हम सब का सलाम। लिख रहा हूं मैं अंजाम जिसका कल आगाज आएगा, मेरे लहू का हर एक कतरा इनकलाब लाएगा। मैं रहूं या ना रहूं पर ये वादा है तुमसे मेरा, मेरे बाद वतन पर मरने वालों का सैलाब आएगा। कई लोग जीते हैं मर जाते हैं, वो मरकर भी जी जाते हैं। मौत क्या मार सकेगी उनको, क्योंकि वो दूसरों की खातिर वीर गति को पाते हैं और वो शहीद कहलाते हैं। यदि देश हित मरना पड़े मुझको सहस्त्रों बार भी, तो भी न मैं इस कष्ट को निज ध्यान में लाऊं कभी। कारण सदा ही मृत्यु का देशोपकारक कर्म हो, हे ईश भारत वर्ष में शतबार मेरा जन्म हो, शतबार मेरा जन्म हो, शतबार मेरा जन्म हो। देश के लिए प्यार और देश के लिए हर तरह की कठिनाइयों का सामना करने के लिए जो उत्साह होता है वही देशभक्ति कहलाता है। देशभक्ति की भावना से तात्पर्य देश के लिए सर्वोच्च बलिदान देकर खुशी की तलाश करना है, और यह हमें अपने देश के लिए हमारे सार्थक कदमों को आगे बढ़ाने में सक्षम बनाता है। सीमा नहीं बना करती कागज खींची लकीरें, ये घटती बढ़ाती रहती है वीरों की शमशीरों से। हर पल हम सच्चे भारतीय बनकर देश के प्रति अपना फर्ज निभाएंगे। जरूरत पड़ी तो लहू का एक एक कतरा देकर इस धरती का कर्ज चुकाएंगे। सीमा पे एक जवान जो शहीद हो गया, संवेदना के कितने बीज बो गया। तिरंगे पे लिपटी लाश उसकी घर पे आई, सिहर उठी हवाएं एक उदासी छा गई। कितने दिलों में तूफानों की अंगार जल गई, मुल्क पर कुर्बान हो जाने की अरमा तेरी सफल हुई। आखिरी खत लिखा माँ को तूने लहू से, बलिदान को अब धोना नहीं तुम अपने आंसुओं से। हम भारत के नागरिकों के रूप में भाग्यशाली रहे हैं जिन्हें अच्छे देशभक्त विरासत में मिले हैं, जिस पर हमें गर्व है। देशभक्तों ने मातृभूमि के लिए अपने सपनों का बलिदान दिया है और अपना जीवन भी छोड़ दिया है। सरहद पे एक फौजी अपना वादा निभा रहा है, वो धरती माँ की मोहब्बत का कर्ज चुका रहा है। माँ देख तिरंगा मेरे तन पर कितना सुंदर खिलता है, ऐसा कफन मेरी माँ बस किस्मत वालों को मिलता है। देखकर समर्पण मातृभूमि को गर्व से इठलाता हूं मैं। तेरा बेटा बनकर आया इस दुनिया में मैं माँ, लेकिन भारत माँ का बेटा बनकर इस दुनिया से जाता हूं। मरने के बाद भी जिसके नाम में जा है, ऐसे सैनिक हमारे भारत की शान है। कभी ठंड में ठिठुर के देख लेना, कभी तपती धूप में जल के देख लेना, कैसे होती है हिफाजत मुल्क की कभी सरहद पर चल के देख लेना, कभी दिल को पत्थर करके देख लेना,
कभी अपने जज्बातों को मार कर देख लेना। कैसे याद करते हैं मुझे मेरे अपने, कभी अपनों से दूर रह कर देख लेना। कभी वतन के लिए सोच कर देख लेना, कभी माँ के चरण चूम के देख लेना। कितना मजा आता है मरने में यारो, कभी मुल्क के लिए मर के देख लेना। कभी सनम को छोड़ के देख लेना, कभी शहीदों को याद करके देख लेना। कोई महबूब नहीं है वतन जैसा यारो, मेरी तरह देश से कभी इश्क करके देख लेना। मेरी तरह देश से कभी इश्क करके देख लेना। मैं भारत का सिपाही, केवल इतना ही मेरा परिचय है। जान हथेली पे रखता हूँ, मुझको न किसी से भय है। देह मिट्टी का, मेरा मस्तिष्क इस परिवेश का है। धमनियों में दौड़ता फिरता ये रक्त मेरे देश का है। बंधनों के मोह सारे आज पीछे छोड़ आया, सामने है लक्ष्य मेरा, देर बस आदेश का है। गर्जना हो और हो हुंकार तुम, वज्र हो और हो टंकार तुम, धैर्य साहस शक्ति के आधार तुम, अनगिनत आहुतियों की धार तुम प्रलय हो और तुम सुमृत पवन, राष्ट्र के प्रहरी तुम्हें शत शत नमन, राष्ट्र के प्रहरी तुम्हें शत शत नमन।